द हम, पुरस्रार गूंज। ये एक ऐसा आलमी मुअम्मा है जो आज भी लाखों लोगों के लिए दर्दे सर बना हुआ है। दुनिया की सबसे अजीब आवाज़, द हम, ये कोई पुरानी कहानी नहीं बल्कि एक जारी रहने वाला वाक़या है जो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों जैसे कनाडा, बरतानिया और न्यूजीलैंड में रिपोर्ट होता रहता है। ये है क्या? दुनिया भर में बहुत से लोग एक ऐसी आवाज़ सुनने का दावा करते हैं जो किसी ट्रक या मशीन के आइडल इंजन की तरह लगती है। ये आवाज़ धीमी लेकिन मुसलसल होती है और हैरानगी की बात यह है कि ये सिर्फ इंसानों को सुनाई देती है। माइक्रोफोन्स इसे रिकॉर्ड नहीं कर पाते। इसकी अजीब खुसूसियात, मुंतखब समात, ये आवाज़ हर किसी को सुनाई नहीं देती। एक ही कमरे में बैठे दो लोगों में से एक इसे सुनकर परेशान हो रहा होता है जबकि दूसरे को कुछ सुनाई नहीं देता। अंदरूनी असर, ये आवाज़ कानों से ज़्यादा जिस्म के अंदर महसूस होती है जिसकी वजह से लोगों को बेख्वाबी और जहनी तनाव का सामना करना पड़ता है। बंद कमरे का असर, ये खुले मैदान की निस्बत घरों के अंदर ज़्यादा वाज़ेह और तेज़ सुनाई देती है। साइंसी उलझन, साइंसदानों ने इसे समझने के लिए कई थ्योरीज पेश की हैं, लेकिन कोई भी मुकम्मल तौर पर दुरुस्त साबित नहीं हुई। सनती शोर, कुछ का ख्याल है कि ये फैक्ट्रियों की मशीनों का शोर है। समंदरी लहरें, एक तहकीक के मुताबिक समंदर की तह में लहरों का टकराव ज़मीन में थरथराहट पैदा करता है। जैवयातिक वजह, बाज़ डॉक्टर्स इसे टिनिटिस यानी कानों का बजना करार देते हैं, लेकिन ये इसलिए गलत लगता है क्योंकि लोग एक मखसूस जोग्राफियाई इलाके में ही इसे सुनते हैं।